So hey and what's up guys, this is Aglan, you are watching Techno Market. So guys अगर आपका बजट है 40,000 रुपीज़ और आप जो कि एक फुल सेटअप गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो यार इस वाले वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आज की सारी वीडियो में आपको 40,000 रुपीज़ में बहुत ही बढ़िया कंपोनेंट सजेस्ट करूंगा जिससे कि आप जो कि बहुत ही बढ़िया गेमिंग भी कर पाओगे और साथ ही में आपको जो कि पैराफिरल्स भी सजेस्ट करूंगा। तो यार वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चैनल पे नया चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद है तो वो लाइक कर मत देना। चलिए गाइस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस यार प्रोसेसर की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 2400G जो कि ये APU यूज किया गया जिसमें क्या कुछ 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। बेस क्लॉक की बात करूँ तो 3.6 GHz की इसकी बेस क्लॉक है। बूस्ट क्लॉक की बात करूँ तो 3.9 GHz तक ये जो कि ओवर क्लॉक हो जाता है। 6 MB क्या कुछ कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है। 65 वॉट क्या कुछ इस वाले APU में TDP देखने को मिल जाती है। ग्राफिक्स की बात करूँगा इसमें आपको जो कि AMD के Vega 11 ग्राफिक्स इंटीग्रेटेड देखने को मिल जाएंगे जो कि यार बहुत ही बढ़िया ग्राफिक्स है, ठीक ठाक से ग्राफिक है। आपको जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से गेमिंग करवा तो वैसे ये ग्राफिक्स आपको जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से जो कि गेमिंग करवा देंगे और यार आप जो कि लो टू मीडियम सेटिंग्स में अच्छे खासे FPS इस वाले जो कि APU से निकाल लोगे। तो यार प्राइस की बात करूँ तो 8,000 to 9,000 रुपीज़ के अंदर आपको जो कि ये वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर आप परचेज करोगे तो यार लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जगह उनसे जो कि इस वाले APU को परचेज कर सकते हैं। ना यार मदरबोर्ड की बात करूँ तो इस वाले पीसी बोर्ड में हमने जो कि गीगाबाइट की तरफ से आने वाला A320H अल्ट्रा जो कि मदरबोर्ड यूज किया गया। तो यार ये आपको जो कि बेसिक सा मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो कि 2 DDR4 रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं, M.2 का स्लॉट देखने को मिल जाता है। साथ ही में आपको जो कि इसमें DVD पोर्ट और HDMI पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। बेसिक से आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो कि इस पर आप जो कि AMD के Ryzen सीरीज के फर्स्ट सेकंड थर्ड सीरीज के कोई भी प्रोसेसर को आप जो कि यूज कर सकते हैं। साथ ही में आप जो कि AMD के Athlon सीरीज के जो कि प्रोसेसर भी इस वाले मदरबोर्ड पे यूज कर सकते हैं। ना यार प्राइस की बात करूँ तो गाइस 4,400 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जगह इस वाले मदरबोर्ड को भी परचेस कर सकते हैं। और रैम की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि Corsair की तरफ से Vengeance LPX DDR4 वाले रैम यूज किया है। ना यार रैम के प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हो चुके हैं। तो यार 8 GB की हमने जो कि DDR4 वाली सिंगल मॉड्यूल यूज किया है जिसमें क्या आपको 3000 मेगाहर्ट्ज की आपको ये वाली रैम देखने को मिल जाती है। अगर आप ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो यार 3200 और 3400 मेगाहर्ट्ज तक आराम से जो कि इस वाले रैम को ओवरक्लॉक कर सकते हैं। यार रैम के प्राइस की बात करूँ तो 4,500 रुपीज़ की प्राइस है। बहुत ज़्यादा जो कि रैम के प्राइसेस हाई हो चुके हैं। अगर आपको जो ये ऑफलाइन में ये वाली रैम देखने को मिल जाती है तो यार आप जो ऑफलाइन में परचेज कर सकते हैं। ऑफलाइन में मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत आपको जो कि सस्ते प्राइस में देखने को मिल जाएगी। तो यार लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जगह उसकी रैम को भी परचेज कर सकते हैं। ना यार SSD की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से आने वाली 240 GB की SSD ग्रीन SSD यूज की है जिसमें कि आप जो कि आपके विंडोज के वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं। और SSD के आपको जो कि पीसी की परफॉर्मेंस एनहांस हो जाती है और आपकी जो कि पीसी के लाइफ स्पैन भी बढ़ जाती है। प्राइस की बात करूँ तो 3,200 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके वहाँ से जो कि SSD को परचेस कर सकते हैं। और हार्ड डिस्क की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि सीगर की तरफ से आने वाली 12 कोडा 1 TB की हार्ड डिस्क यूज की है जो कि आपको 3,500 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देखिए जो कि हार्ड डिस्क को भी परचेस कर सकते हैं। और पावर सप्लाई यूनिट की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि कूलर मास्टर की तरफ से आने वाली MWE 450 वॉट की पावर सप्लाई यूज की है जो कि यार 80+ सर्टिफिकेशन के साथ आती है। वेल नोन ब्रांड की तरफ से वाली आपको जो कि नॉन मॉड्यूलर पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है। और साथ ही में आपको जो कि इस वाले पावर सप्लाई पे अगर आप इन फ्यूचर जो कि ग्राफिक्स कार्ड भी आपके पीसी में इंस्टॉल करना चाहते हो तो यार इस वाले पावर सप्लाई पे आप जो कि ग्राफिक कार्ड को भी यूज कर पाओगे। और प्राइस की बात करूँ तो 3,000 to 3,200 रुपीज़ की आपको पावर सप्लाई की प्राइस देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जगह पावर सप्लाई को भी परचेस कर सकते हैं। और कैबिनेट की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि है चिपरॉन की तरफ से आने वाली MX3 जो कि एक गेमिंग कैबिनेट यूज किया गया जो कि आपको जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि लुक्स प्रोवाइड कर देती है। सामने की तरफ आपको जो कि RGB LED स्ट्रिप देखने को मिल जाती है जो कि यार आपके पीसी के ओवरऑल लुक को एनहांस करने में हेल्प करती है। आपको जो कि इस वाले कैबिनेट में टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाते हैं, RGB कंट्रोलिंग बटन देखने को मिल जाता है, PSU शॉट देखने को मिल जाता है। साथ ही में आपको जो कि पीछे की तरफ 120 mm का जो कि
प्री इंस्टॉल फैन भी देखने को मिल जाता है गाइस। ओवरऑल बढ़िया जो कि आपको कैबिनेट देखने को मिल जाती है। लिंक का कुछ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्राइस की बात करूँ तो गाइस 2400 रुपीज की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके वहाँ से जो कि इस वाले कैबिनेट को भी परचेस कर सकते हैं। ना यार विदाउट मॉनिटर एंड कीबोर्ड माउस आपको जो कि टोटल पीसी का बिल्ड हो जाता है गाइस 30,000 रुपीज। तो यार मैं आपको जो कि मॉनिटर भी सजेस्ट करना चाहूँगा इस गेमिंग मॉनिटर जो कि आता है गैस सैमसंग की तरफ से 21.5 इंचेस का मॉनिटर आता है गैस, जिसमें कि आपको जो कि है आईपीएस फुल एचडी जो कि है बेजललेस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है गैस। 75 हर्ट्ज की आपको जो कि रिफ्रेश रेट इस वाले मॉनिटर में देखने को मिल जाती है। साथ ही में आपको जो कि 5 मिलीसेकंड की रेस्पॉन्स टाइम भी देखने को मिल जाता है गैस। और साथ ही में आपको जो कि है AMD का फ्री सिंक सपोर्ट भी इस वाले मॉनिटर में देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल बढ़िया आपको जो कि मॉनिटर देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ तो 7,800 रुपीज की प्राइस है। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप जाके वहाँ से जो कि इस वाले मॉनिटर को भी परचेज कर सकते हैं। और कीबोर्ड माउस कॉम्बो के बारे में बात करूँ तो गाइस एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला KM540 की गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो आप जो कि परचेस कर सकते हैं। तो यार दोनों कीबोर्ड माउस में आपको जो कि मल्टी कलर LED लाइटिंग देखने को मिल रही है। साथ ही में आपको जो कि कीबोर्ड में मेटेलिक एलो फिनिशिंग के साथ आपको जो कि ये अलॉय फिनिशिंग के साथ आपको जो कि कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा। एंटी गोस्ट कीज आपको जो कि कीबोर्ड में देखने को मिल जाएंगे। फुल साइज आपको जो कि कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा जो 1.104 कीज वाला। और साथ ही में आपको जो कि ये ब्रेडेड केबल देखने को मिल जाएगी USB वाली 1.5 मीटर की। तो यार माउस में आपको जो कि ये 6 बटन वाला आपको जो कि माउस देखने को मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया आपको जो कि कीबोर्ड माउस देखने को मिल जाएगा। इस माउस में आपको जो कि डेडिकेटेड DPI कंट्रोलिंग बटन भी देखने को मिल जाता है जो कि आपके हिसाब से आप जो कि कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें भी आपको जो कि 1.5 मीटर की ब्रेडेड केबल USB वाली देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल बढ़िया जो कि कीबोर्ड माउस कॉम्बो है गाइस। अगर आप परचेस करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 1,890 रुपीज की प्राइस है। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप जाके वहाँ से इस वाले कीबोर्ड माउस कॉम्बो को भी परचेस कर सकते हैं। तो यार ये कुछ था हमारा जो कि पीसी बिल्ड गाइस, फुल सेट पीसी बिल्ड। सो गाइस विदाउट आपको जो कि कीबोर्ड माउस एंड मॉनिटर का आपको जो कि पीसी का प्राइस हो जाएगा 30,000 रुपीज। तो यार अगर आप पेरिफेरल्स भी लेना चाहते हो तो यार आपको जो कि टोटल पीसी जो कि 40,000 रुपीज में बहुत ही बढ़िया तरीके से बिल्ड हो जाएगा। तो यार इस वीडियो में बस इतना ही था। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।